दुनिया के 3 सबसे गजब के जानवर जो आपको जिंदगी में एक बार तो देखने ही चाहिए। नंबर 1, रिबन ईल। इंडोनेशिया के समुद्र में पाए जाने वाली मछली की यह प्रजाति बिल्कुल किसी सांप की तरह दिखती है, जिनमें मेल मछली नीले कलर की और फीमेल मछली ग्रीन कलर की होती है। नंबर 2, मैंड्रिन डक। बत्तख की यह प्रजाति वैसे तो नॉर्मल है, पर इनमें मेल बत्तख फीमेल बत्तख से बहुत ज्यादा रंग बिरंगी और खूबसूरत होते हैं। नंबर 3 को देखने से पहले इंडिया से हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना, और पाकिस्तान से हो तो कमेंट कर देना। देखते हैं कौन से देश से सबसे ज्यादा लोग देख रहे हैं। नंबर 3, ओकापी। ये जानवर जो अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हो, ये 3 जानवरों को मिक्स करके बनाया गया है, जिसमें जेब्रा, जिराफ और घोड़ा, ये 3 जानवर आते हैं, पर फिर भी ये जानवर किसी मासूम कुत्ते की तरह दिखाई पड़ता है।